दोस्तों, यह एक ऐसा इंजन है जिसमें एक सिलेंडर के अंदर दो पिस्टन एक साथ काम कर सकते हैं, जिसे अपोजिंग पिस्टन इंजन कहा जाता है। अक्सर आपने देखा होगा सारे ऑटोमोबाइल इंजन का एक सिलेंडर में एक ही पिस्टन काम करते हैं, लेकिन आप इस विशेष प्रकार का इंजन के साथ ट्रायंगुलर अरेंजमेंट में एक से अधिक सिलेंडर के पिस्टन को एक ही क्रैंकशाफ्ट से जोड़ने की व्यवस्था कर सकते हैं। यह 6 पिस्टन के साथ एक 3 सिलेंडर डेल्टिक चित्र है जो डी नेपियर एंड सॉन द्वारा डिजाइन और निर्मित। यह नेपियर डेल्टिक इंजन एक ब्रिटिश अपोज्ड पिस्टन वाल्वलेस सुपरचार्ज्ड यूनिफ्लो स्कैवेंज्ड 2-स्ट्रोक डीजल इंजन है, जिसका उपयोग समुद्री जहाजों और रेलवे लोकोमोटिव में किया जाता है।